बंद कमरे की खिड़की के कांच पर उंगलियों से तेरा नाम लिखता हूँ बार बार। बाहर धुंधला सा नजारा है पर हर बूंद में चेहरा तुम्हारा है। बादलों की गरज में तेरा गुस्सा दिखता है और बिजली की चमक में तेरा हुस्न दिखता है। कुदरत के हर रंग में बस तेरा ढंग है। सावन तो आ गया, तुम कब आओगे? इन प्यासी बूंदों की प्यास कब बुझाओगे? बिना तेरे ये बारिश सिर्फ पानी